नमस्कार साथियों, बायोग्राफी चैनल पर फिर से आप लोगों को और एक नए वीडियो में स्वागत है। आशा है आप लोग अपने जीवन में खुश होंगे, मस्त होंगे और मजे में भी होंगे। हमने आज फिर बॉलीवुड की बैकग्राउंड से जुड़ी हुई और एक नए किस्से से आप सभी को रूबरू कराने वाले हैं। बॉलीवुड की बैकग्राउंड में अनगिनत किस्से कहानियां छुपी हुई होती हैं जो कि आम जनों तक नहीं पहुंच पाते हैं। हमारे चैनल पर हम कोशिश करते हैं उन्हीं किस्से कहानियों को आपके सामने लाने की। तो चलिए कहानियों पे चलते हैं, शुरू करते हैं बॉलीवुड के बैकग्राउंड से जुड़ी हुई, छुपी हुई और एक नई किस्से। 63 साल पहले आया भोजपुरी का पहला गीत। राष्ट्रपति के कहने पर लता मंगेशकर ने दी आवाज। आज भी कॉल्ड है ये गाना फर्स्ट भोजपुरी सॉन्ग। भोजपुरी सिनेमा का पहला गाना आज भी कॉल्ड माना जाता है। इस ऐतिहासिक गाने को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अनुरोध पर लता मंगेशकर ने अपनी आवाज दी थी। 1963 में आया भोजपुरी सिनेमा का पहला ऐतिहासिक गाना। राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अनुरोध पर लता मंगेशकर ने गाया। गंगा मैया में तोहे पियड़ी चढ़ाइबो फिल्म ने रखी नींव। हमारे देश में अलग अलग क्षेत्रीय भाषाओं का अलग अलग संगीत है। इस संगीत की वजह से ही लोग अपनी मिट्टी और अपने क्षेत्र की मिट्टी से ज्यादा जुड़ाव महसूस कर पाते हैं। सिनेमा में भी संगीत की सीमा सिर्फ हिंदी तक सीमित नहीं रही, बल्कि यहाँ कई भाषाओं में संगीत बना है। पंजाबी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ समेत भोजपुरी भाषाओं में संगीत आज क्षेत्रीय संगीत नहीं रहा है। इसकी पहचान अब राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। आज बात भोजपुरी सिनेमा की उस पहले गाने की जिसके बनाने की कहानी बड़ी दिलचस्प है। कौन सा था भोजपुरी का पहला गाना? दरअसल आज भोजपुरी के जिस पहले गाने की बात हम कर रहे हैं वो 63 साल पहले आया था, जब भोजपुरी सिनेमा की नींव रखी गई थी। भोजपुरी सिनेमा का पहला गाना था गंगा मैया में तोहे पियड़ी चढ़ाइबो। गंगा मैया में तोहे पियड़ी चढ़ाइबो। जी हाँ, साल 1963 में आई फिल्म गंगा मैया में तोहे पियड़ी चढ़ाइबो का टाइटल सॉन्ग और फिल्म के गाने भोजपुरी सिनेमा के पहले गाने माने जाते हैं। इस गाने को किसी और ने नहीं बल्कि लता मंगेशकर ने आवाज दी थी। लता दीदी के साथ गाने को उनकी बहन उषा मंगेशकर ने भी गाया था। बड़ी बात यह है कि फिल्म के लगभग ज्यादातर गाने लता मंगेशकर ने ही गाए थे। हालांकि लता के फिल्म के इन गानों को आवाज देने के पीछे की कहानी भी कुछ और ही थी। कैसे बनी भोजपुरी फिल्म? दरअसल लता मंगेशकर के फिल्म के टाइटल ट्रैक फर्स्ट भोजपुरी सॉन्ग को गाने के पीछे की कहानी अलग थी। 1950 के दशक में देश के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कार्यभार संभाला। उस दौर में उनका पटना में आना जाना लगा रहता था। तभी बिहार में रहने वाले लोगों ने उनसे दरखास्त की कि बॉलीवुड में इतनी फिल्में बन रही हैं तो क्यों ना भोजपुरी में फिल्म बने। इसके बाद जब तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद मुंबई आए तो उनकी मुलाकात नाजिर हुसैन से हुई। यहाँ उन्होंने फिल्म बनाने का प्रस्ताव रखा तो वो मान गए और उन्होंने फिर भोजपुरी सिनेमा की पहली फिल्म बनाई। राष्ट्रपति के कहने पर लता ने गाया पहला गाना। फिल्म का स्क्रीन प्ले और स्टोरी नाजिर हुसैन ने ही किया और डायरेक्शन की कमान कुंदन कुमार ने संभाली। वहीं फिल्म के संगीत की जिम्मेदारी शैलेंद्र कुमार और चित्रगुप्त को मिली। अब संगीत की बारी आई तो लगा कि आखिर फिल्म में गाना कौन गाए। उस दौर में अगर किसी फिल्म में लता मंगेशकर सबसे बड़ी सिंगर थी। हर फिल्म में उनका गाना होता था। मेकर चाहते थे कि फिल्म लता दीदी लता मंगेशकर सॉन्ग ही गाना गाए, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि उन्हें अप्रोच किया जाएगा। फिर खुद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लता मंगेशकर को गाना गाने का अनुरोध किया और फिर लता दीदी ने फिल्म के गाने गाए जिसमें टाइटल सॉन्ग पहला था। इसके अलावा फिल्म के एक गाने को मोहम्मद रफ़ी ने भी अपनी आवाज दी थी। बताया जाता है कि फिल्म की शूटिंग ज्यादातर बिहार में हुई और फिल्म ने बजट से कई गुना ज्यादा कमाई की थी। फिल्म में कुमकुम लीड रोल में नजर आई। इसके अलावा खुद नाजिर हुसैन, रामायण तिवारी और हेलेन फिल्म का हिस्सा थी। धन्यवाद साथियों। आज के इस वीडियो में हमने बॉलीवुड के मशहूर सिंगर लता मंगेशकर के गाए हुए पहले भोजपुरी सॉन्ग से जुड़ी हुई किस्से को आपके सामने रखने की कोशिश की है।
उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।